मैंने खोल लिया। इसके बाद देख सकते हो किसी ने कम करके रखा है, पूरा गंदा करके रखा है। और इसका जो बेस का जो आईसी है उसको हम टेस्ट करेंगे, आउटपुट वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर आ रहा है तो आईसी ख़राब है, अगर नहीं आ रहा है तो कुछ और समस्या है। दोस्तों मेरे वीडियो को देखते रहिए। तो मैंने अभी चेक किया तो उसके बाद देख रहा हूँ कि सभी आईसी से आउटपुट, फिगर आउटपुट से वोल्टेज आ रहा है 5 वोल्ट 7 वोल्ट करके आ रहा है। तो हम किसी एक को चेक करेंगे, मतलब आईसी में हाथ लग कर देखेंगे कौन सा आईसी ज़्यादा हीटिंग हो रहा है, तो उसको हम खोल के उसके बाद फिर से लाइन लेके देखेंगे